हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू ऑनलाइन बायोलॉजी क्लासेस। आई होप ऑल ऑफ यू आर डूइंग वेरी वेल एट होम। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। व्हाट वुड हैपन इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन्वॉल्व फॉर्मेशन एंड फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट टू फॉर्म जाइगोट। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन्वॉल्व फॉर्मेशन एंड फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट टू फॉर्म जाइगोट। ऑल ऑर्गेनिजम्स हैव टू रीच सर्टेन स्टेज ऑफ ग्रोथ एंड मेच्योरिटी इन दियर लाइफ बिफोर दे कैन रिप्रोड्यूस सेक्सुअली। This phase is called juvenile phase. This phase is called juvenile phase. The juvenile phase in plants is called vegetative phase. Juvenile phase in plants is called vegetative phase. So there are three phases in the life cycle of an organism. The first is juvenile phase. The phase of growth is called juvenile phase. Next, reproductive phase, and last one is senescence phase. The end of juvenile phase marks the beginning of reproductive phase, and the end of reproductive phase can be considered as senescence phase. Senescence phase is also known as old phase. So there are three phases. First is juvenile phase. It is the phase of growth. And second is reproductive phase. The end of juvenile phase is called reproductive phase, and the end of reproductive phase is called senescence phase. Before starting the detail in sexual reproduction, we will discuss some important point related to sexual reproduction. On the basis of life span, there are three types of plant. The first is annual plant, second is biennial plant, and third is perennial plant. The lifespan of plant is only 1 year is called annual plant, 2 year is called biennial plant, and many year is called perennial plant. So on the basis of lifespan, the plant may be classified into annual, biennial or perennial. So life span only 1 year annual plant, 2 year biennial plant, and many year perennial plant. The example of annual plant is wheat, rice, gram, etc. And example of biennial plant is carrot, turnip, radish, cabbage, etc. And example of perennial plant, mango and bamboo. Another important point related to sexual reproduction is monocarpic plants and polycarpic plant. So what is the monocarpic plants and polycarpic plants? Monocarpic plants flower only once in their life. Monocarpic plants flower only once in their life, after that they becomes to die. All the annual and biennial plant are example of monocarpic plant and bamboo. Bamboo are perennial plant, but it is monocarpic plant. Polycarpic plants flower every year in particular season. Example, all perennial plant except bamboo. Bamboo are perennial plant, but it is monocarpic plant. All annual and biennial are example of monocarpic plant, and bamboo are also example of monocarpic plant. Polycarpic plant example perennial plant like mango. Next important point is stress cycle and menstrual cycle. What is the difference between stress cycle and menstrual cycle? In non-primates mammals like cow, sheep, dog, the female reproductive cycle is called stress cycle. But in primate mammals like monkey, apes and human, the female reproductive cycle is called
मेंस्ट्रुअल साइकिल। तो ईस्ट्रस साइकिल इज फाउंड इन नॉन प्राइमेट्स एंड मेंस्ट्रुअल साइकिल इज फाउंड इन प्राइमेट्स मेनली मंकी एप्स एंड ह्यूमन। इट इज द मेन डिफरेंस बिटवीन ईस्ट्रस साइकिल एंड मेंस्ट्रुअल साइकिल। तो नॉन प्राइमेट्स लाइक काउ शीप डॉग रैट्स द फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल इज कॉल्ड ईस्ट्रस साइकिल एंड इन प्राइमेट्स मैमल्स मंकी एप्स एंड ह्यूमन द फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल इज कॉल्ड मेंस्ट्रुअल साइकिल। नाउ वी स्टार्ट इवेंट्स इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, देर आर थ्री इवेंट इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, प्री फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन एंड पोस्ट फर्टिलाइजेशन। प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, फर्स्ट इज गैमेटोजेनेसिस एंड सेकेंड इज गैमेट ट्रांसफर। तो प्री फर्टिलाइजेशन डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, फर्स्ट इज गैमेटोजेनेसिस एंड सेकेंड इज गैमेट ट्रांसफर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी स्टार्ट गैमेटोजेनेसिस। स्टूडेंट लिसन केयरफुली, जेनेसिस मीन्स फॉर्मेशन, जेनेसिस मीन्स फॉर्मेशन। बिफोर जेनेसिस टर्म गैमेट इज यूज। तो फॉर्मेशन ऑफ गैमेट इज कॉल्ड गैमेटोजेनेसिस। लाइक दिस, फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म इज कॉल्ड स्पर्मेटोजेनेसिस, फॉर्मेशन ऑफ ओवा इज कॉल्ड ओजेनेसिस। तो फॉर्मेशन ऑफ गैमेट इज कॉल्ड गैमेटोजेनेसिस। वी ऑलवेज रिमेंबर दैट गैमेट्स आर ऑलवेज हिप्लॉयड विदाउट एनी एक्सेप्शन। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज गैमेट्स आर ऑलवेज हिप्लॉयड विदाउट एनी एक्सेप्शन। तो इन गैमेटोजेनेसिस देर आर थ्री इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। द फर्स्ट पॉइंट इज सेल डिवीजन ड्यूरिंग गैमेट फॉर्मेशन, सेल डिवीजन ड्यूरिंग गैमेट फॉर्मेशन। हिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस गैमेट बाय माइटोटिक डिवीजन, हिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस गैमेट बाय माइटोटिक डिवीजन, बट डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस गैमेट बाय मियोटिक डिवीजन ऑफ स्पेशलाइज्ड सेल कॉल्ड मियोसाइट टू फॉर्म गैमेट। मियोसाइट इज गैमेट मदर सेल। तो स्टूडेंट्स लुक हाउ वुड हैपन द फॉर्मेशन ऑफ गैमेट। द एग्जाम्पल ऑफ हिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म इज बैक्टीरिया, फंजाई, एल्गी एंड ब्रायोफाइट। मेन प्लांट बॉडी इज हिप्लॉयड। वी से दैट द हिप्लॉयड गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी। तो एग्जाम्पल ऑफ हिप्लॉयड गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी इज बैक्टीरिया, फंजाई, एल्गी एंड ब्रायोफाइट्स। दीज आर ऑल्सो कॉल्ड ए ट्रैकियाटा। ए मीन्स एबसेंट, ट्रैकिया मीन्स वेस्कुलर टिश्यू। यानी इन बैक्टीरिया, फंजाई, एल्गी एंड ब्रायोफाइट्स द जाइलम एंड फ्लोएम इज एबसेंट। तो वी फॉर्म द गैमेट फ्रॉम हिप्लॉयड गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी। वी हैव ऑलरेडी नोन दैट गैमेट्स आर ऑलवेज हिप्लॉयड एंड द प्लॉयडी ऑफ गैमेट इज एन एंड द प्लॉयडी ऑफ ऑर्गेनिज्म वेयर वी फॉर्म द गैमेट इज ऑल्सो एन। तो इन हिप्लॉयड प्लांट बॉडी if gamete is formed from haploid plant body then the division is responsible for this is mitosis. So haploid organism produce gamete by mitosis division. So example of haploid organism is bacteria, fungi, algae and bryophytes. Next, the example of diploid organism is pteridophyte, gymnosperm, angiosperm and most of the animals. तो एग्जाम्पल ऑफ डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म एंड मोस्ट ऑफ द एनिमल्स। तो टेरिडो, जिम्नो एंड एंजियो प्लॉयडी इज टू एन। इट इज ऑल्सो नोन एज डिप्लॉयड स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी एंड इट इज ऑल्सो नोन एज ट्रैकियाटा, मीन्स
इन टेरिडोजिम्नो एंड एंजियो वेस्कुलर टिश्यू इज प्रेजेंट, दैट इज जाइलम एंड फ्लोएम इज प्रेजेंट. द इंपॉर्टेंट पॉइंट इज डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस गैमिट बाई मियोसिस डिवीजन. इन मियोसिस डिवीजन इज ऑल्सो नोन एज रिडक्शन डिवीजन बिकॉज गैमिट्स आर ऑलवेज हिप्लॉयड. इफ द ऑर्गेनिज्म इज टू एन एंड फॉर्मेशन ऑफ गैमिट इज एन, देन इट क्रोमोसोम नंबर बिकम्स टू हाफ. एंड इन बैक्टीरिया फंजाई एल्गी ब्रायोफाइट्स द नंबर ऑफ क्रोमोसोम इन गैमिट एंड ऑर्गेनिज्म इज सेम. तो माइटोसिस डिवीजन इज कॉल्ड इक्वेशनल डिवीजन बिकॉज द नंबर ऑफ क्रोमोसोम इन पेरेंट एंड प्रोजिनी इज सेम, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड इक्वेशनल डिवीजन. बट मियोसिस डिवीजन इज रिडक्शनल डिवीजन बिकॉज द नंबर ऑफ क्रोमोसोम इन पेरेंट एंड प्रोजिनी एंड इन गैमिट becomes to half. Next important point is types of gamete. Gametes are two types, homogametes are heterogametes. If gametes are similar in appearance then it is called homogamete, example cladophora. If gametes are morphologically distinct then it is called heterogametes. And example of heterogametes are fucus and human being. In heterogametes male gamete is called entrozoid or sperm and female gamete is called egg or ovum.